ऊपर तक इधर इस मैकेनिक की भी है। हाँ पीछे हो गए दो पासों गली है ये मैं कोई नहीं करा देना इंशाल्लाह पे मुझे नहीं बारी है इधर से साफ मैं घर मुकम्मल कर ले सही अल्लाह ने डैशबोर्ड का फर्क है डैशबोर्ड बिल्कुल ही फर्क है क्योंकि ऊपर सारा पट कटिया वा ये तो पिंडियों लगेगा पूछ लेने एक बंदा ना डैशबोर्ड तैयार नहीं करता अच्छा यहाँ में आ गया वीडियो कर दे Oi.